हेलो दोस्तों, मैं आशु मित्तल अम्बाला हरियाणा से। आज मेरे पास ये चाइना मेड 32 इंच का एलईडी आया था, जिसमें नो साउंड का प्रॉब्लम था। पिक्चर ओके था। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये पूरा 100 पे इसका वॉल्यूम हुआ है। इसमें प्रॉब्लम था इसका साउंड आईसी, जिसका नंबर था CSY1281। इस आईसी का मेरे को कहीं भी पीडीएफ, डाटा शीट, पिन आउट गूगल पे नहीं मिला। तो मैंने काफ़ी इसमें ट्राई किया। उसके बाद फाइनली ये निकला कि ये आईसी ही डैमेज था। शॉर्ट मतलब ओपन था ये आईसी, जो कोई आउटपुट नहीं निकाल रहा था। तो मुझे ये आईसी तो नहीं मिला। मैंने इसमें ये एक ऑडियो बोर्ड लगाया है, जिसका आप कनेक्शन देख सकते हैं। ये 12 वोल्ट और स्पीकर और ग्राउंड। इसमें हमने ये ऑडियो के लिए ये एक पीएफ लगा दिया 104। इससे हम इसका जेन्युइन ऑडियो हम ट्रेस कर रहे हैं। देखिए, एक एक पिन पे हमने ये लगा के देखना है पीएफ के द्वारा। ये देखिए, ये हटाया और ये दोबारा से लगाया। शायद मैंने कोई अच्छे कर्म किए अब ये हमारा होंगे। इस ऑडियो बोर्ड से ओरिजिनल साउंड आएगा, यानी कि हमारा वही रिमोट काम करेगा। उसी रिमोट से वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा। हमने ऑडियो सेक्शन को यहीं से कंट्रोल करना है। तो बस यही दिखाना था कि हम इसको कैसे ट्रेस करें, और ऑडियो को ओरिजिनल यहीं से हम यूज़ कर सकते हैं। प्री ऑडियो एम्पलीफायर हम ओरिजिनल रिमोट से वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।